Hello and welcome back to the channel. Hope you all must be doing absolutely fine. This man was responsible for Carnac Temple, Well, I have a question here that how they drain the blood out. So, first they took the brain through the nose, then they had a cut in the belly. Yes? And here? And they took all the vital organs out. Yeah, but the blood? But the blood they didn't drain. And they left it? They left it. Yes. Yeah. So, with all, we don't have information. But we don't know. Okay? But what we know, they left it inside. Okay? Maybe so it's still wet until it dries. Until the blood dries. They took them 40 days. They used to rest the body and in ancient time they had cotton came to Egypt 200 years ago. They didn't have sheep. So they didn't have wool. What they had only was linen. Yes. Now sheep wool. Now you see four jars, economic jars with the vital organs. They are limited by 40 reagents. Can you tell me the reagents? One of this here, the right and the left. They are four sons of God Horus. Yes, they are the sons of God Horus. And they were responsible for protecting the vital organs. The vital organs were divided like that. One for the lungs, one for the liver, one for the intestines, and one for the stomach. So what is left inside the heart and the kidneys? Okay? Well, we found different types of anabolic drugs, and they are anabaster. But in other cases, but clearly, we use alabaster. We found pottery, we found other stones, not alabaster like basalt, but mainly we use alabaster to keep the vital organs. Well, the sons of Horus had no mission except for protecting the vital organs of the deceased. Each one has a name. Each one has a name, but like copper's roof, four different names, they are difficult names. Okay, but the names are not the most important thing. Okay, behind there, लीवर इंटेस्टाइन स्टमक एंड लंग्स रखते थे इसके अंदर तो
एलिफेंटाइन आइलैंड आसवान, हम जब आसवान जाएंगे तो वहीं रुकने वाला है, यानी मैं जब जाने वाला हूँ तो वहीं रुकने वाला हूँ एलिफेंटाइन आइलैंड में। एक हॉस्टल बुक किया है मैंने, बॉब मार्ली हॉस्टल, वहाँ जाकर वहाँ देखेंगे, फिलहाल इस पर कंसंट्रेट करते हैं। मम्मीफाइड रैम है, एक तरह की बकरी बोल लीजिए इसको या गोट, समथिंग लाइक दैट रैम। ये है मम्मी ऑफ एन आइबिस एंड ए बबून, ये तो बबून समझ में आ जा रहा है क्लियरली। अब आया मज़ेदार चीज़, क्रोकोडाइल। जब हम आसवान जाएंगे तब देखेंगे, लोग जो न्यूबियन हैं वहाँ के लोकल जो है ना, न्यूबियंस कहते हैं, न्यूबियंस बहुत ही ऐसे क्रोकोडाइल को अपने घर पे रखते हैं, वो इसे बहुत ही लकी समझते हैं, और सब सारे घरों के ऊपर देखिएगा इसका स्किन लगा होगा, होपफुली वी विल सी देयर। सैक्रेड एनिमल ऑफ द गॉड सो बिग। कोमंबो जो हम जाएंगे टेंपल आसवान के आगे है, वो बिल्कुल डेडिकेटेड है इस क्रोकोडाइल के लिए, क्रोकोडाइल गॉड्स के लिए। देखिए किस तरह से वो लोग इसे मॉमिफाई किए हैं, पता भी नहीं चल रहा है। दिस इज अ बेड यूज ड्यूरिंग द मॉमिफिकेशन प्रोसेस। अच्छा, पॉज करके पढ़ लीजिएगा डिटेल में, फिलहाल मैं आगे पढ़ रहा हूँ। ओह माय गॉड, अगर मतलब देख के डर लग रहा है इसे, जाने कितने लोगों को मॉमिफाई किया होगा इस बेड ने, इन पिलोज ने, शायद ये पिलोज ही हैं। या ये लिखा हुआ है, टू पिलोज वर यूज ड्यूरिंग द मॉमिफिकेशन प्रोसेस मेड ऑफ लिनन फिल्ड विद फीदर्स। These and four other similar were found recently in tomb 63 in the Valley of Kings. Goose and leg of a goat, both are mummified and wrapped in linen. They are part of a list of offerings which were placed in tomb. The goose, Deir al-Bahari. Goat leg and a goose ko mummify kiya hua hai. मम्मी ऑफ ए फिश, ये तो सूखा ड्राई फिश लग रहा है, मम्मी का मैं ड्राई फिश लग रहा है ज़्यादा। अरे ये क्या है, मम्मी ऑफ ए न्यूली बॉर्न क्रोकोडाइल। वाह, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। मम्मी ऑफ ए कैट, द सैक्रेड एनिमल ऑफ द गॉडेस बेस्टेट। The curl became extremely important during the late period, especially in Del Basta. Pata nahi. Okay, let's see. Ek aur mummy of a cat. Wooden statue of a cat. Acha, ye wooden statue hai, mummy nahi hai. हर जगह दिखता है, हर शॉप में इसका एक एक यू नो की रिंग की तरह बना कर रखे हुए हैं, पता नहीं क्या है इसे पढ़ते हैं। द साइन ऑफ द एंक, सिंबल ऑफ लाइफ। जनरली एक्सेप्टेड दैट ओरिजिनल द शेप ऑफ द एंक वाज इंस्पायर्ड बाय द स्ट्रैप्स ऑफ द सैंडल्स वर्न बाय द एंशिएंट इजिप्शियंस। पेंटेड वुड, 18th डायनेस्टी टॉम्ब ऑफ एमेनोपोलिस टू, वैली ऑफ द किंग्स। Is this the
outside column was the symbol of stability and continuity. Okay. God of the afterlife, Osiris. Presence of holes on this one, still having to be there. It's meant to be the mummy wrapping, not meant to unwrap it. The materials used in mummification: residue of liquid found in a stone sarcophagus. Wow, ये मिला था एक stone में residue of liquid, बचा हुआ liquid किसी चीज़ का mummification के लिए use करते होंगे वो. कितना हज़ार साल पुराना होगा ये. Bag containing stuffing material. This one, this white one. Natron salt, the materials used in mummification. Natron salt collected recently from Wadi Natron, the oldest salt marsh in Egypt. Sawdust used as temporary stuffing in the thoracic and abdominal cavities. यानी नेट्रन सॉल्ट ये है नंबर वन. देन उसके बाद जो उधर है उसके बगल में वो है सॉडस्ट. देन थर्ड दिस वन इज रिमेन्स ऑफ एन ऑइंटमेंट. अच्छा. एंड उसके बगल में जो उधर साइड है वो है लिनन बैंडेजेस स्टक विथ रेजिन. ओके. नंबर फाइव रेजिन फ्रॉम ए सार्कोफैगस. वो वाला वो दैट वन. ओके. उसके इधर बगल में जो है वो है रेजिन फाउंड फाउंड एट एक्सकेवेशन. अच्छा ये वाला. देन कील्स ट्रम्पटाइन फाउंड इन सैक्रिफाइस. वो ऑरेंज वाला जो है दैट वन इज कील्स turpentine and mixture of bitumen and resin, a black one. Then pieces of mummified flesh. Oh my god, jo black dikh raha hai wo, and jo orange dikh raha hai, that is piece of a mummified feet skin. Wow, gross. Vertical section of a skull where one can see the resin in the mummified mummification process and the linen cloth used to fill the cavity from where the brain was removed. Achha. My god. So yeh hai vertical section of a skull where one can see the resin in the mummification process. Isme aap dekh sakte hain insaan ko jab mummify karte hain to uske andar uske dimag ko hata kar nikal kar uske jagah wo resin aur cloth भर देते थे. बस जैसे तो चिकन दिख रहा है भाई. क्या है मम्मीफाइड डक इन 1942 बाय डॉक्टर जैकी इस्कंदर. अच्छा. ये मॉडर्न मम्मी है. पॉज करके पढ़ लीजिएगा. फ्यूनरी बोट है. मम्मीफाई करने के बाद डेड बॉडी को लेकर जब जाते थे
टोम्स पे रखने के लिए वो है। और ये है आइसिस, बहुत ही फेमस है, इसको पढ़िएगा, गूगल कर लीजिएगा, द वाइफ ऑफ ओसिरिस ब्रॉट हिम बैक टू लाइफ आफ्टर सेट हिज ब्रदर प्लॉटेड अगेंस्ट हिम एंड किल्ड हिम। ये आप मम्मी मूवी अगर देखे होंगे आप रिलेट कर पाएंगे, ये करीब करीब सेम लगेगा आपको। द सिस्टर ऑफ रिलेटिव्स एंड बोथ वर्स कंसीडर मेजर फॉर रिलेटिव डिसअपॉइंट द डेट। पॉज करके पढ़ लीजिएगा। टू वेसेस ऑफ एन आफ्टर लाइफ में यूज करने के लिए वासेस थे, उन पे देखिए हल्का फुल्का ट्रेस दिखेगा आपको जो मम्मीफिकेशन का ट्रेसेस है। जस्ट पॉज एंड रीड, मैं अभी बाद ही में पढ़ूंगा। हमने जिसका मम्मी वहाँ देखा उसका ये हेडबोर्ड है। कितनी कलाकारी हुई है उस पर देखिए। मेरे ख्याल से यहाँ से कुछ टूट गया है, कितना पुराना बोर्ड होगा सोचिए, कितने हजार साल पुराना, एटलीस्ट 3 to 4,000 ईयर्स ओल्ड। अच्छा, चेहरा भी गायब है। देखिए वो जो होल्स देख रहे हैं, मेरे ख्याल से वुडन किसी चीज़ से उसका हेड बनाकर चिपकाया गया होगा, वो टूट गया है। यहाँ पे भी देखिए दो होल्स हैं, मेरे ख्याल से हैंड या उसके हैंड में जो पकड़ते थे कुछ कुछ चीज़ें देखिएगा आप, वो टूट गए हैं। जनरल ऑफ द आर्मी सेक्रेटरी, मम्मी बोर्ड अलग था, देन लीड ऑफ द कॉफिन, बहुत सारे यू नो बहुत सारे रैप्स होते थे। ऐसा नहीं कि सिर्फ मम्मी बना दिया वुडन बॉक्स पर रख दिया, वुडन बॉक्स के अंदर वुडन बॉक्स, उसके अंदर वुडन बॉक्स, फिर उसका मेन कवर, उसके बाद बड़ा लीड मेन कवर, इस तरह करीबन 4, 5, 6 पता नहीं कितने हो सकता है। आगे चल के हम सुने जाने काफ़ी सारे कवर्स के अंदर रखा जाता था बॉडी। कलाकारी देखिए कितनी खूबसूरत है, 4-5 हज़ार साल पहले लोग बनाते थे। पिरामिड तो अनबिलीवेबल है ही है, साथ में ये भी कुछ कम अनबिलीवेबल नहीं है।
कॉफी। अगर आपको मेरे ब्लॉग पसंद आए तो वीडियोस को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा, और मेरे मोटिवेशन के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मेरी हौसला अफजाई होती रहे और मैं ऐसे ही ढेरों वीडियोस आपके लिए बनाता रहूं। सो सी यू इन नेक्स्ट। शुक्रिया।